बैक अंदर का तीरा, ये फ्रंट का तीरा लॉन्ग वी शेप का। यहाँ से निकल जाएंगे मेरे कफ कप और यहाँ से निकल जाएगी मेरी बैन। यहाँ से ये पैंट की अरेब है और यहाँ से निकलेगा मेरा कॉलर और ये है हमारी बाजू। अब हमें खर्चा चाहिए ऊपर नीचे की पॉकेट का, और पैंट की पॉकेट के लिए मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लगा दूंगी, मतलब कि दूसरा वाइट कलर का। तो ये खर्च करना पूरा, जेंट्स के कपड़े में खर्चा निकालना मुश्किल होता है क्योंकि बहुत कपड़ा कम होता है। लेडीज़ का कपड़ा तो हमारा कूड़े में भी चला जाता है, मगर जेंट्स में से बिल्कुल नहीं बचता। ये देखिए, ये बाजू है, ये बाजू है गाइस, ये देखो बाजू, शोल्डर, और ये आगे से। बैक अंदर का तीरा, ये फ्रंट का तीरा लॉन्ग वी शेप का। यहाँ से निकल जाएंगे मेरे कप और यहाँ से निकल जाएगी मेरी बैन। यहाँ से ये पैंट की अरेब है और यहाँ से निकलेगा मेरा कॉलर और ये है हमारी बाजू। अब हमें खर्चा चाहिए ऊपर नीचे की पॉकेट का, और पैंट की पॉकेट के लिए मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लगा दूंगी, मतलब कि दूसरा वाइट कलर का। तो ये खर्च करना पूरा, जेंट्स के कपड़े में खर्चा निकालना मुश्किल होता है क्योंकि बहुत कपड़ा कम होता है। लेडीज़ का कपड़ा तो हमारा कूड़े में भी चला जाता है, मगर जेंट्स में से बिल्कुल नहीं बचता। ये देखिए, ये बाजू है, ये बाजू है गाइस, ये देखो बाजू, शोल्डर, और ये आगे से। गाइस आज मैं मतलब 2 दिन से जेंट्स का कुर्ता पजामा, पठानी और पैंट बना रही थी। 2 दिन से बहुत परेशान, क्योंकि जेंट्स का थोड़ा सा लेट ही काम होता है, प्रेस कर करके एक एक सिलाई। तो गाइस अब मैं इसको ना आपको दिखाने जा रही हूँ, थोड़ा देखिए। बैक अंदर का तीरा, ये फ्रंट का तीरा लॉन्ग वी शेप का। यहाँ से निकल जाएंगे मेरे कप और यहाँ से निकल जाएगी मेरी बैन। यहाँ से ये पैंट की अरेब है और यहाँ से निकलेगा मेरा कॉलर और ये है हमारी बाजू। अब हमें खर्चा चाहिए ऊपर नीचे की पॉकेट का, और पैंट की पॉकेट के लिए मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लगा दूंगी, मतलब कि दूसरा वाइट कलर का। तो ये खर्च करना पूरा, जेंट्स के कपड़े में खर्चा निकालना मुश्किल होता है क्योंकि बहुत कपड़ा कम होता है। लेडीज़ का कपड़ा तो हमारा कूड़े में भी चला जाता है, मगर जेंट्स में से बिल्कुल नहीं बचता। ये देखिए, ये बाजू है, ये बाजू है गाइस, ये देखो बाजू, शोल्डर, और ये आगे से।
बैक अंदर का तीरा, ये फ्रंट का तीरा, लॉन्ग वी शेप का। यहाँ से निकल जाएंगे मेरे कफ कप और यहाँ से निकल जाएगी मेरी बैन। यहाँ से ये पैंट की अरेब है और यहाँ से निकलेगा मेरा कॉलर और ये है हमारी बाजू। अब हमें खर्चा चाहिए ऊपर नीचे की पॉकेट का, और पैंट की पॉकेट के लिए मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लगा दूँगी, मतलब कि दूसरा वाइट कलर का। तो ये खर्च करना पूरा, जेंट्स के कपड़े में खर्चा निकालना मुश्किल होता है क्योंकि बहुत कपड़ा कम होता है। लेडीज़ का कपड़ा तो हमारा कूड़े में भी चला जाता है, मगर जेंट्स में से बिल्कुल नहीं बचता। ये देखिए ये बाजू है, ये बाजू है गाइस, ये देखो बाजू शोल्डर, और ये आगे से ये देखो ये लगाया है इसका कफ, ये लगाया है कफ, ये होगी बाजू। और प्रेस तो कराऊंगी मैं धोबी से। ये लगी है इसकी पॉकेट, ये लगी है लेफ़्ट हैंड साइड और ये है राइट हैंड साइड। ये पॉकेट है राइट हैंड साइड और ये कफ है। तो गाइज़ अब इसके प्रेस रहेगी क्योंकि कस्टमर का कॉल आ गया है। ये अभी जाना है, बटन सोच रही हूँ या तो बाहर से लगवाऊंगी, नहीं तो बैठ के अभी काज करती हूँ। और पैंट के काज कर दिए मैंने। और ये है पठानी जो गोल घेरेगा पठानी, और इसके नीचे ये है पैंट, पठानी और पैंट। तो इसकी मैंने थोड़ी सी वीडियो की पिक कर ली है ताकि मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दूं, तो इसलिए थोड़ा सा कर रही हूँ क्योंकि ये जाने वाला है। अभी प्रेस भी खुद ही कर लेंगे, वो खुद ही सब चीज़ हो जाएगा। थैंक यू सो मच। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। हेलो गाइस, ये है बनाई 2 दिन से लगी हुई थी पैंट। अब इसके मैंने प्रेस भी नहीं करनी, बाहर से मैं प्रेस कराऊंगी, यानी कि कस्टमर ही करा लेगा। और गाइस इस पे लगाने हैं ये पीछे बटन, इस पे ये बटन, ये कमर को टाइट और खुला करने के लिए। तो ये चला जाएगा। मैंने सोचा भी इसकी थोड़ा वीडियो वो कर लेती हूँ। ये है पॉकेट, ये है पॉकेट और इस साइड भी। तो गाइस ये मैंने थोड़ी सी वीडियो वो कर ली ताकि मैं, और इसकी प्रेस और काज बटन, एक बटन यहाँ लगेगा और 3 6 दोनों साइड लगेंगे कमर को हैंग करने के लिए, खुला या टाइट करना हो तब। बैक अंदर का तीरा, ये फ्रंट का तीरा, लॉन्ग वी शेप का। यहाँ से निकल जाएंगे मेरे कप और यहाँ से निकल जाएगी मेरी बैन। यहाँ से ये पैंट की अरेब है और यहाँ से निकलेगा मेरा कॉलर और ये है हमारी बाजू। अब हमें खर्चा चाहिए ऊपर नीचे की पॉकेट का, और पैंट की पॉकेट के लिए मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लगा दूँगी, मतलब कि दूसरा वाइट कलर का। तो ये खर्च करना पूरा, जेंट्स के कपड़े में खर्चा निकालना मुश्किल होता है क्योंकि बहुत कपड़ा कम होता है। लेडीज़ का कपड़ा तो हमारा कूड़े में भी चला जाता है, मगर जेंट्स में से बिल्कुल नहीं बचता। ये देखिए ये बाजू है, ये बाजू है गाइस, ये देखो बाजू शोल्डर, और ये आगे से देखो गाइस जी मैंने बेल्ट लगा दी। ये है फ्रंट और बेल्ट लग चुकी है। अब ये दूसरे पासे की बेल्ट, और ये गाइस हमने बनाई थी पॉकेट बेल्ट लग चुकी है। अब ये छोटा बड़ा कमर करने के लिए ये लुप्पी लगानी है कमर में। अभी एक बार मैं इसकी फिटिंग लगा देती हूँ।
और जो एक्स्ट्रा बच गया इसको काट देती हूँ। ये काट दिया और ये जिप का ठोका लगाती हूँ। बेल्ट लगाने के बाद फिर मैं ये जिप का ठोका लगाती हूँ। लाइट भी चली गई, लाइट भी चली गई। अब ये ठोका लगाऊंगी। अब शायद मेरा खाना बनाने का टाइम हो गया। हाँ, तो लाइट चली गई गाइस। जी मैं बना लेती हूँ खाना और फिर ये बस कंप्लीट नीचे का मोड़ना और फिटिंग लगानी। अब मेरी पैंट कंप्लीट हो गई है और जब पूरी हो जाएगी तो फिर इसकी मैं वीडियो बना के अपलोड करूँगी। अभी तो ये बस थोड़ा सा थोड़ा जिप लगाई वो बताई, बाद पॉकेट लगाई तो वो बताई, और ये बटन पट्टी ये तैयार करी कमर छोटी बड़ी करने की ये बता दिया। बाकी अब लाइट चली गई, अब आगे मेरी मशीन नहीं चलेगी लाइट के बिना। तो अब मैं जाती हूँ, रोटी बना लेती हूँ, रोटी का काम भी निमट जाएगा और फिर चलते हैं। कमर छोटा बड़ा करना हो तो यहाँ पे मैं इसकी ये लगाऊंगी और काज और बटन होगा, 3 बटन लग जाएंगे पैंट पे। तो ये फ्यूज चिपका दिया है अभी मैंने प्रेस से, और अब करने जा रही हूँ। अब ये है पॉकेट जो राइट हैंड में कुर्ते को लगती है नीचे। तो अब इसकी मैं कर रही हूँ कटिंग। ए बैठ जा। आप तो मिलने आ गए। ओ मैं कही थी तो मेरे को लाते नहीं, मैं चल जाते। मैं नीचे जाऊंगी तो के नाम प्रसाद तो दे देती तेरे को। मैं आ रही दुकान पे। हाँ, फिर मुझे आवाज़ मारेगी। कुंडा लगा के जाइए बहन। तो ये होगी पॉकेट, ये ऊपर का पोर्शन है और ये ऐसे करके ये नीचे का पोर्शन है। तो ये जाएगी भी यहाँ पे पॉकेट हो जाएगी। ये पॉकेट, ये 2 पैंट की कमर पे कसने के लिए, लूज और टाइट करने के लिए ये 2 वो। और गाइस ये हमने चिपका दी है प्रेस से बेल्ट चिपका दी है। ये दोनों होगी बेल्ट दोनों तरफ की। अब इसको मैं लगाने जा रही हूँ। आज का टॉपिक है पैंट का। पैंट की लंबाई है 38 इंच और मूरी है 6.5 इंच, कमर है 35 इंच और जो राइट कमर रखनी है 10 इंच, पट पे रखना है 12.5, गोड्डे पे रखना है 9 इंच और पट और गोड्डे के बीच में रखना है 10.5 इंच और बॉटम और गोड्डे के बीच में रखना है 7.5 इंच। यह है हमारा फ्रंट पैंट का। देखिए अब यहाँ हमने रख दिया 10 इंच। ये देखो यहाँ से यहाँ तक 10 इंच रख दिया और ये है हमारा पट पे रख लिया 12.5 इंच और गाइज ये है हमारा मूरी यानी कि बॉटम पे रख लिया
7.5 इंच। अब ये यहाँ से और यहाँ से हाफ करके यहाँ पे हमारा है 9 इंच और यहाँ पे हमारा है 10.5 इंच। ये हमारा फ्रंट पैंट का हो गया है। अब इसको हम काट रहे हैं। कटिंग और स्टिचिंग बताया है, नाप का पता चल गया। ये इसका नाप है पैंट का। ये इसका नाप है पैंट का। ओके, ये पैंट का नाप है। और यहाँ पे है कुर्ते का नाप। ये कुर्ते की लंबाई है 37 इंच, तीरा है 20 इंच, बाजू है 25 इंच, घेरा है 24.5 इंच, चेस्ट की फिटिंग पे 25 है, फिर 24.5 है, फिर कमर पे 22 है, कंधा है 10.5 इंच। तो ये मैंने बाजू का हल्का सा ऐसे ड्राइंग कर लिया जितना उसका था। तो ये पैंट का फिर से नाप आया और ये मैंने यहाँ पे फ्रंट का लिखा है। और अब इसको मैं काटने जा रही हूँ। ऑन करती। हाँ, देख ले, दिख रही हूँ क्या? अब हम पैंट का फ्रंट पल्ला काट रहे हैं। ये हमारा फ्रंट का है। फ्रंट काट रहे हैं और एक ही लंबाई में पैंट बन जाती है क्योंकि उसका अर्ज बड़ा होता है। ये देखिए, हल्का सा यहाँ ऐसे हल्का सा कर्व देना होता है, हल्का सा, ये हल्का सा बस। ये हमारा फ्रंट पल्ला कट गया है पैंट का। उसकी साइड में काटूंगी, छेड़ा तो नहीं। फ्रंट आसन हमारा इस साइड से बना, फ्रंट आसन हमारा इस साइड से बना और ये आसन हमको अपोजिट साइड रखना होता है। तो बैक वाला आसन ना उसके अपोजिट साइड से निकलता है क्योंकि यहाँ कमर ज़्यादा होती है तो यहाँ से मोरी कम होती है। तो यहाँ से हमारा बैक पल्ला निकलता है और यहाँ से हमारा ये होगी हमारी बॉटम। और इसको मैं इकट्ठा काटूंगी। ये देखो, ये मैंने नीचे मार्क लगा रखा है, ये रहा, ये देखिए। तो मैं इसको इकट्ठा काट लूँगी इसके साथ। तो ये हो गया। और ये हमारा मार्क है फ्रंट का। और जो ये पेंसिल से ड्रॉ किया है मैंने, ये हमारा है बैक का। और ये है हमारा बैक आसन। तो अब ये पैंट की कटिंग हो चुकी है। तो अब इसको मैंने फ्रंट का काटना है। एक बार और मैं इसका ज़रा मेज़रमेंट कर लेती हूँ।